नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिनसेत और आप देख रहे हैं MKD न्यूज़ चैनल। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए खास न्यूज़ लेकर आया हूं कि जो भी दोस्त RRB का रजिस्ट्रेशन किए थे उनके लिए खुशखबरी है। दोस्तों, खुशखबरी बताने से पहले जो भी दोस्त हमारे न्यूज़ में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो उनसे अनुरोध है कि हमारा चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और उसके बाद आपको मिलेगा एक छोटी सी नन्ही सी बेल का आइकन, उसको दबाना ना भूले ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूं कि रेलवे का एग्ज़ाम कब से स्टार्ट है और आपका एग्ज़ाम कब होने वाला है। दोस्तों, वैसे आप लोगों ने तो सुना होगा कि रेलवे यानी RRB का एग्ज़ाम 17 सितंबर से शुरू होने वाला है। तो आप सोच रहे होंगे कि 17 सितंबर से तो एग्ज़ाम स्टार्ट है, पर मेरा एग्ज़ाम कब होगा। तो दोस्तों, इसी खास बात के लिए मैं इस वीडियो को बनाया हूँ। इस चीज़ का पता करने के लिए सबसे पहले आपको कोई सा भी ब्राउज़र ओपन करना है, जैसे कि क्रोम ब्राउज़र या गूगल ऐप्स को ओपन करना है। तो चलो दोस्तों, आज मैं सबसे पहले गूगल ऐप्स को ही ओपन करूँगा। ये मैंने गूगल ऐप्स ओपन कर लिया है। इसके बाद यहाँ आपको लिखना है RRB ग्रुप RRB ग्रुप डी एग्ज़ाम डेट। दोस्तों, ये मैंने लिख दिया और उसके बाद आपको मिलेगा, यह आपके सामने ऐसा ही पेज ओपन होकर आएगा। तो दोस्तों, आप कोई सा भी इस लिंक से उसको ओपन कर सकते हैं, लेकिन सबसे आसान तरीका यहाँ दिया हुआ है हिंदुस्तान जागरण में। RRB ग्रुप डी CBT एग्ज़ाम ग्रुप डी परीक्षा केंद्र और तारीख डिटेल जारी हुई, यहाँ देखिए। तो दोस्तों, जहाँ से हमें आसानी होती है सबसे पहले हम वहीं देखेंगे। तो चलो, मैंने इसको ओपन किया। उसके बाद यहाँ एक दूसरा पेज ओपन होकर आया है जहाँ लिखा हुआ है RRB ग्रुप डी CBT एग्ज़ाम 2018 शेड्यूल RRB ग्रुप डी एडमिट कार्ड 2018। दोस्तों, RRB ग्रुप डी CBT यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एग्ज़ाम होने वाली है। रेलवे ने ग्रुप डी CBT परीक्षा 2018 के कुछ उम्मीदवारों को उनके परीक्षा के लिए परीक्षा केंद्र CBT परीक्षा की तारीख आदि के लिए लॉगिन लिंक जारी कर दिया है। रेलवे ग्रुप डी के 63,000 पदों पर होने वाले कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट परीक्षा के इंतजार में बैठे लाखों उम्मीदवार अपने एग्ज़ाम सेंटर की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। RRB की संबंधित जोन डिवीज़न की वेबसाइट पर जाकर कैंडिडेट्स इंटीमेट ऑफ एग्ज़ाम सिटी डेट एंड शिफ्ट, दोस्तों इसी लिंक पर हमको क्लिक करना है। तो मैंने क्लिक कर लिया और आपके सामने पेज खुल कर आ गया। कैंडिडेट लॉगिन, कैंडिडेट टू व्यू योर एग्ज़ाम सिटी एंड डेट डिटेल्स। दोस्तों, हम यहीं से अपना एग्ज़ाम सिटी और उसका डिटेल्स पता कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको दोस्तों यहाँ यूज़र आईडी मांग रहा है। यूज़र आईडी इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर, यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर ही आपका यूज़र आईडी है। तो आपको यहाँ अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। तो चलो दोस्तों, यहाँ पहले मैं खुद का ही यानी अपना ही रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के बता रहा हूँ 26। दोस्तों, मैं आपको पूरा रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं दिखाने वाला, और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पूरा डालने के बाद यहाँ यूज पासवर्ड, यानी कि आपको आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है DDMMY, यानी कि डेट मंथ ईयर आपको डालने के बाद यहाँ पर सिंपल सा लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने वो पेज खुलकर आ जाएगा। तो चलो दोस्तों, मैं आपको पेज खोलकर दिखाता हूँ। दोस्तों, मैं अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर जब लॉगिन किया तो यहाँ ये पता चला कि डियर कैंडिडेट, द एग्जाम सिटी एंड डेट इन्फॉर्मेशन इज लाइव फॉर कैंडिडेट शेड्यूल्ड फ्रॉम 17/9/2018 टू 16/10/2018 ओनली। यानी कि यहाँ दिखाया जा रहा है कि जिसका एग्ज़ाम 17/9/2018 से 16/10/2018 तक है, सिर्फ उसी को यहाँ एग्ज़ाम डेट एग्ज़ाम सिटी बताया जा रहा है। और एग्ज़ाम इज शेड्यूल आफ्टर 16 अक्टूबर, यानी मेरा एग्ज़ाम 16 अक्टूबर 2018 एंड द एग्ज़ाम डिटेल्स फॉर यू विल बी लाइव फ्रॉम 13/9/2018 ऑनवर्ड।
यानी कि मेरा एग्ज़ाम डेट एग्ज़ाम सिटी 13/9/2018 तक ही दिखाने वाला है, यानी उसके बाद ही दिखाने वाला है। तो दोस्तों, अगर आपका एग्ज़ाम सबसे पहले तो आप तुरंत चेक कीजिए और आप मिस ना करें। हो सकता है कि आप अपना एग्ज़ाम डेट एग्ज़ाम सिटी पता ना कर पाए और आपका एडमिट कार्ड छूट जाए और उससे आपको हानि पहुँचे, आपका एग्ज़ाम छूट सकता है। तो दोस्तों, देर ना करें, बहुत ही जल्द आप अपना एग्ज़ाम सिटी, एग्ज़ाम डेट और एडमिट कार्ड की जानकारी प्राप्त करें। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक करना ना भूलें और प्लीज़ इस वीडियो को आगे तक शेयर करें ताकि दूसरे कैंडिडेट्स को भी पता चले। धन्यवाद।